20, and it has 160 gigs hard drive, and we want to put a 250 gigs hard drive. We are not upgrading the processing power, but we don't really want bottlenecks because of the memory. With Vista, 1 gig of RAM is not really enough, and we don't want to run out of storage. Even though, if I'm thinking a little bit, maybe even 160 gigs is almost enough, but yeah, we have a bigger hard drive, so why not? And something else that I forgot to tell you, and realize now when I burn it around, yeah, somewhere inside there's a screw loose. So I have to search for that and remove it before it makes any short circuits. Of course, first remove the battery. I was getting ready to show you how to upgrade the hard drive and the memory, and then basically I remembered that I have never ever even turned this on, so I have no idea if it's actually working. I should do that first before upgrading and putting it on. And basically we got this new... कदी पी रहा है सलाबी खाना खाया है तुम अभी पी रहा है मामा जी को पता देना कि हॉर्लिक्स पी रहा है समझाना बताने वाले क्या बात नहीं मतलब बता देना लाइक पूछो करेंगे तो है तरफ मम्मी खाना खा रहा है बना लिए है क्या है बिना वक्त का होता है दीदी नहीं खाओ दिन साला बता दे डर के कर यार This is the lowest of the low quality possible. And yeah, somewhere inside this thing, it is shorted somewhere. So yeah, basically, let's go get a new cable. Nah, ठीक है. Okay, after that interesting event, I've decided to not to take my chances anymore and remove that screw from inside the laptop. But sadly, no matter how much I try, it doesn't matter. So yeah, I'm going to have to at least take out the keyboard and see if that is enough to get a scrub. So, yeah. I will not film this because I basically have no idea how to take out the keyboard in this laptop. So, there's no point on you seeing me try to understand what's happening. इसको भी कोई आइडिया नहीं है कैसे खोलेंगे. अरे वीडियो बनाए. I was not needed to take out the keyboard. I found the culprit. चलो हम समझ गए प्रॉब्लम क्या था हम समझ गए हम कीबोर्ड निकाल रहे हैं तो जो कि नॉर्मली लैपटॉप में होता है लेकिन ये साला कीबोर्ड के ऊपर वाला ये कवर निकालना पड़ता है कीबोर्ड नहीं ओके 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 नाउ अंडरस्टूड प्रॉब्लम कहाँ था लेकिन इसको खोलना कैसे है ये लेयर नहीं इसको खोलना छे ऐसे उस टाइम का ही सबसे खतरनाक लैपटॉप होगा क्लासिक में प्रोफेशनल लैपटॉप ना ना चलो इसको पहले पूरा सीधा कर लो ना ना क्या वो लग ही रहा था इसके अंदर में नॉट है लेकिन किधर से हमको यही ढूंढना था आई जस्ट वॉन्टेड टू नो एंड आई फाउंड इट आई एम जीनियस यू नो जीनियस नंबर वन चलो अभी इधर से खोला जाए पता है एक बार हम दुकान पे गए थे अपना लैपटॉप लेके समझा हम उनको रैम अपग्रेड कर रहा था हम खोल रहे थे सबका देख के जरक गया मतलब 10 तरीके का भाषण सुनने को मिला उसके बाद हमको क्या खराब कर लिया अच्छा मतलब क्या है जैसे हम पहली बार कर रहे हैं वैसे बोल रहा था मतलब क्या थी सब जो मोबाइल वर्डी करता हूँ सब अरे हाँ वे सब तुम्हारा भैया भी हाँ सब था आज अब रैम अपग्रेड हो गया वाह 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 क्या बात है क्या बात है उसके बाद देखता सबको टूट मत जाइयो भाई चिपका हुआ चिपकाया था क्या चिपका होगा अंदर से ना चिपका नहीं रहता ये सब साला जगह जगह पे हमको खाली परेशानी का ही सामना करना पड़ता है प्रॉब्लम सॉल्व करने में हमको बहुत मज़ा आता है ओके ओके ये इधर से बेसिकली निकल नहीं रहा है राइट ओके देन
भाई ये इसमें चिपका तो नहीं हुआ ना जी। ये निकल तो गया लेकिन ये चलो नेक्स्ट। Now this has some metal like paint on it and this laptop doesn't seem to have that, at least on these components around it. So this could even be from another laptop and got into this one in transport. It was an area where basically it could not affect anything, but it's way safer to take it out. So yeah, I'm gonna put it aside and mount this back. It should be just some clips okay. going into the place and a few screws on the back. देखा वही तो हम कह रहे थे साला कुछ ना कुछ जो है सो मिसिंग है। चलो खुल गया मतलब इतना क्या है मतलब देखा हम बोल रहे थे ना यहाँ पे कुछ नट है जो कि हमको दिख नहीं रहा है और एज आई वाज सेइंग पता है भाई क्या बोलते हैं पुराना लैपटॉप जो था ना वो सब दिख रहा ना सब कुछ पुराना सॉरी नया वाला लैपटॉप जो आता है ना वो ईजिली अब खोलने लायक होता है जैसे मेरा वाला वो क्या बोलते हैं डेल वाला लैपटॉप था वो तुम एक्सटर्नली बाहर से अपग्रेड नहीं कर सकता उसको तुमको खोलना पड़ेगा। ये है क्या ये बटन का है ना इसको निकालना बेवकूफ़ी होगा बटन है ना पावर बटन ये क्या है फिर अच्छा ये फिंगरप्रिंट है और ये वाईफाई का मतलब फिंगरप्रिंट भी दे ही दिया है ना रे क्या बात है क्या बात तुमको क्या लग रहा है छोटा मोटा लैपटॉप है नहीं वो तो छोटा मोटा लैपटॉप है हम समझ रहे हैं क्योंकि सेलरॉन है ना भाई कुछ तो सेलरॉन है एटलीस्ट i3 देता तो समझ जाते हैं हाँ कुछ है साला उस समय में i3 मतलब ठीक है पता नहीं हमको रिसर्च करना पड़ेगा इसमें आया था कि नहीं उस समय i3 आ गया था चलो जो भी है ठीक है ABCDEFG उसमें से निकला गांधी जी ये नट कुछ ज़्यादा 19 समथिंग का लैपटॉप है कहाँ गया वे छुटकू राम वे छुटकू लैपटॉप का छुटकू वाला कहाँ है भाई गायब किधर हो गया एक तो यह है एक यह है एंड छुटका वाला एक और था ना भाई वेयर इज द छुटकू स्क्रू कहाँ कुछ गिरा था नहीं ना भाई छुटकू स्क्रू किधर छो ये है क्या हाँ ये है ये रहा कितना चीनी होता है किस में दूध में हॉर्लिक्स में घर के खाली चीनी डाले हुआ इधर रखो नट एकदम सही जगह रखना पता है बच्चे से हमको आदत हो गया नट एकदम सही जगह रखना पहला रूल कुछ रहे ना रहे इधर लॉक है ना यही है किंगस्टन लॉक जो तो अभी से रोक रहा था सारा धर के इसका धजिया धजिया पता है भाई पुराने लैपटॉप से बहुत कॉम्प्लिकेटेड बनाया गया है मतलब होता है भाई इसको ड्रग हमको 4 रुपया तेल जाएगा इसको वापस से असेंबल करने में अवेंजर असेंबल वाला बात खोलिए नहीं जाए तो इसको ठीक करिए लेंगे आप नहीं खोलने का बात नहीं खोले तो हम ऐसे ही हैं लेकिन वो तो बाहर से भी ठीक हो जाता सर अंदर घुस गया बोलो बोलो ऐसे एक बार हम अपना गाड़ी का खोल रहे थे नट साले को नट अंदर घुस गया था उसके बाद पूरा इंजन खोलना था चलो कीबोर्ड साला चिपका हुआ था ना इसको निकाले कैसे ये रहा उठ गए उठने वाला नहीं है तो साइड से होगा और क्या साइड से हो गया चलिए निकलिए आप निकल गया ये देखिए हमारा कीबोर्ड अभी तो तुम पता है बहुत आदमी क्या करेगा इस कीबोर्ड के ऊपर से
कीबोर्ड के ऊपर से पन्नी चिपका लेगा या फिर कुछ रख लेगा, का है इसके अंदर बना घुस है वहाँ उल्लू आदमी होता है, क्योंकि ये सब पहले से डस्ट प्रूफ कीबोर्ड होता है, ये सब बहुत सारा नहीं होता ये तो है एटलीस्ट महंगा लैपटॉप होना इसी का, मेरे में भी है तो कहते हैं मेरा महंगा लैपटॉप है भी आने लगा ये सब चीज ठीक है ना, कि भी एक लिमिट होती है इनकी। चलो इसका सर्च कर लो इसका प्राइस, महंगा नहीं तो वो दिखा था उस समय कितना महंगा था, उस समय वैसे भी महंगा था, इसका पिन भी ठीक चला मैंने सलाह देखो दुकान देख रहे थे 10 रुपये में टेम्पो ग्लास लगा रहा है, बोले सही है सही है बिजनेस स्टार्ट। चलो ये भी खुल गया, ये भी खुल गया, अब तुम्हारा असली चीज़ खुलेगा पार्टीशन वाला, मतलब पार्टीशन कहा गया मतलब फेंकने की भी एक लिमिट होती है ना रे, पार्टीशन हुआ था ना 1947 में इंडिया पाकिस्तान का, अभी गंदा तो देखो बे कितना साल से इसको साफ नहीं किया, ये यहाँ पे हमारा सीडी ड्राइव था ना रे साला, इसमें फोन निकाला एसडी क्या ना हार्ड ड्राइव और अथी निकाल दिया कोई रैम, हमारे मामा जी निकाले होंगे और कौन निकालेगा, उनका लैपटॉप है तो वही नहीं निकालेंगे कोई, तो नहीं उनके पास भी नहीं, वो भी बोले कि साला रूम पे ऐसे ही हम देखे आए तो साला देखे निकला हुआ था कहाँ पे फिनलैंड में, अच्छा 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 मतलब कोई तो चुतिया किया, वो हार्ड ड्राइव के लिए नहीं होगा वो चोरी कर लिया होगा डेटा के लिए बस किया होगा, क्या किया पता नहीं कोई उनका कर लिया, हम रहते तो मजा आता ना मतलब हमको होना चाहिए था वहाँ पे, इसके नाम फॉरेंसिक जांच करते साला पकड़ तो लेवे करते, क्योंकि तेरे बिना जिंदगी गुजारा कहाँ है भाई, जन्म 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 इसको कहते हैं पुराना टेक्नोलॉजी, फुल्ली अपग्रेडेड, अभी तो खुला नहीं है लेकिन खोल के दिखाते हैं तुमको, चलो और एक और नोट बच गया है, चलो इसको भी निकाल ही लेते हैं, साला जुगाड़ टेक्नोलॉजी, इतना तरीके का नोट है कि साला हर हाथी में नोटें बदलना पड़ता है, मतलब तो देखने में दोनों सेम ही लगता है, नोट का हालत तो देखो कैसा कर दिया गया है, इतना बदतर हालत है कि मतलब एक तरीके का नोट को हमको तीन तरीके के पेचकस से खोलना पड़ता है, मतलब स्क्रू ड्राइवर से, ये सारा खुलेगा भी कि नहीं पता नहीं, इससे तो खुल जाना चाहिए, इससे मार ये नहीं खुलेगा तो सलाह सब सब देना हो जाएगा, हमको लगता है इसको सिर्फ डाल दिया गया है ठूस दिया गया खुल गया खुला खुला, ऐसे नहीं खुलेगा भाई, एक्सपीरियंस का है का काम आएगा, डर के उसको तुम रगड़ दिए ऐसे ही करते थे चढ़ जाओ साली के ऊपर अबे एक कुछ है तो एक्सपीरियंस है ना भाई, इतना सारा एक्सपीरियंस लेके रखी हूँ मैं लेकिन ये सब इंडिया ने सब कर सकता है, दाढ़ के रगाड़ दो पहले उसके बाद देखते किसी ने खुलेगा, स्लिप नट भी खुल जाएगा, गाँव में कैसा ऐसा महारत से बैठा ना, देखो खुल गया अपने आप, देखो तुम्हारा ये एलईडी फैलईडी सब निकल गया, दिख रहा है क्या, हाँ दिख तो रहा है, ये सेंसर बेसिकली डिटेक्ट करता है अंकित कि लिड क्लोज्ड है या फिर ओपन, देखो चुटकी नुमा पिद्दी सा, चलिए इसको निकालिए और इसको यहाँ रखिए, और अब हम आपको डिसम्बल करते हैं, टूटियो मत भाई, चल निकल तू यहाँ से निकल,
तू यहाँ से निकल। डिस्प्ले ठीक है ना इसका? चलो ना 250 रुपये में एक अडैप्टर लेके आते हैं, उसी से कस्टम अडैप्टर बनाते हैं खुद से। ये मतलब हम खुद से भी बना सकते हैं अडैप्टर, ऐसा नहीं है कि मतलब वहाँ खरीद के लाना ज़रूरी है। देखिए ये रहा हमारा, क्या बोलेंगे इसको, चलिए इसको निकल गया। ये है हमारा सेंसर, अभी काम कैसे करता है वे? इसमें कुछ है क्या स्पेशल? कुछ लॉग तो नहीं रहा है सिवाय ये वो ट्रांजिस्टर के, ट्रांजिस्टर ही ना, नहीं ये तो अथी, हाँ ट्रांजिस्टर है वो, कोई सेंसर तो नहीं लग रहा है। फिर इतना झमेला का है भाई। चलिए ये हो गया, अब आपका स्पीकर खोला जाए। स्पीकर खोलने के लिए ये वाला स्क्रू, मतलब इतना तरीके का स्क्रू है साला, मतलब ये थोड़ा बड़ा हो रहा है इसके, इसी का छोटका वाला कहाँ, इसी का छोटका वाला ये है क्या, हट जाएगा ये, हाँ चलो ये फिट हो रहा है साला, कुछ ज़्यादा छोटा हो रहा है। ये वाला ट्राई मारते हैं, हाँ ये वाला बड़ा हो रहा है, ये वाला भी बड़ा हो रहा है, ये वाला हम लाइब्रेरी में बैठे हुए थे बहुत बड़ा हो रहा है, और कुर्सी का एक साइड का ही टूट गया कथी, दोनों जॉइंट, तुम गिरा होगा धराप से तो सीधे बीच में घुस गया। इसी को कहते हैं किस्मत खराब होना। और हम साला एकदम बनाए जा रहे सीधे ऐसे थोड़ा सा हम किए नीचे घुस गए, सब हमको देख रहा था ऐसे करके, बेइज्जत हो गया होगा लेकिन फिर हम कुछ नहीं किए, धराम से उठे कुर्सी को उठाए जाके बाहर रख दिए, दूसरा कुर्सी तब तक आके रख दिया था कोई वहाँ पे, देखा बच्चा अपने उठ के सब कुछ किया, फिर हमसे तो पूछता है चोट भी लगा, मुझे ना ठीक है पढ़ाई करो सब अपना ऐसे होते रहता है सब छोटा मोटा बात से। नहीं ठीक है, तुम्हारे साथ होना भी चाहिए 3-4 बार ऐसा। क्या हुआ हमको खुद नहीं समझ में आया, हम 2 मिनट के अंदर सब कुछ शांत हो गया माहौल, फिर सब चुपचाप अपने अपने काम में लग गया। एक आध बार जब तक तुम गिरेगा नहीं तब तक कैसे रहेगा ठीक, और तुम जाता भी है साला ऐसे रूम में जिसमें कोई नहीं रहता है सिवाय हम उस दिन देखे थे, मेरा मूड तना किया था भाई तुमको, क्या गुस्सा आ रहा था हमको, दूर रहने तो फिर साला किस रूम में, अरे छोड़ो ना तुम ही ना बता रहा था आया था उस दिन, क्या ना हम साइज का नट है ही नहीं, एक ही लाइब्रेरी का बड़ा सा स्पीकर नहीं निकाल पाएंगे। हाँ क्या बोल रहे थे, एक ही लाइब्रेरी का हॉल है दूसरा रूम है ये नहीं तो दूसरा रूम में जाएंगे। अच्छा पहले वाले की बात कर रहे हैं, अभी ना हो गया है वो, पहले तो 2 था ना। अच्छा पहले, हाँ पहले तो था, उसमें इसलिए जाते थे उसमें भीड़ कम रहता था, भीड़ के वाले जगह पर नहीं जाते, लेकिन अभी तो सारा एक कर दिया इतना भीड़ रहता है सब एक ही में बैठता है, दिमाग खराब कचरा एकदम, ऊपर से 2-4 UPSC वाला जो है ना इतना हीरो बनता है, 3-4 कुर्सी छेक के रखेगा, इतना किताब ले आएगा। अरे वो सब पढ़ने वाला नहीं है भाई, पढ़ने वाले बच्चे को हम अच्छा से पहचानते हैं, कौन पढ़ने वाला है ना कौन फांकी मारने वाला है, हम मेरे सामने को बस भेज दो 5 मिनट में पता करके बता देंगे तुम कोई पढ़ने वाला है फांकी मारने वाला है। ना पढ़ता ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ता, अरे वो नहीं निकलेगा भाई, पढ़ता होगा सिर्फ दिखाने वाला पढ़ता होगा, वो लोग नहीं निकलेगा जिन बाप जिंदगी में नहीं निकलेगा, लेकिन साला वो लोग का बिहेवियर इतना गंदा। अरे एक बार समझ में नहीं आया नेटवर्क इंटरफेस कार्ड से ही साला ये डिस्प्ले का तार कहाँ जुड़ा होगा भाई, अच्छा ये मतलब ये ग्राफिक्स था क्या, प्रोडक्ट ऑफ चाइना मैक, नहीं तो है तो सलाह थी आई थी वाला ही वायरलेस कार्ड ही है, लेकिन इसमें ई कहा जुड़ा था भाई, मतलब क्या लॉजिक है इसका, इसके पीछे का समझ में नहीं आया,
इसमें ये अभी इसको हमको असेंबल करने में दिमाग ख़राब होगा, इसको अभी असेंबल नहीं करेंगे, कल करेंगे, तुम नीचे सो जाना आज। हम नहीं सोएंगे। कहाँ है पढ़ना है? अच्छा अच्छा पेट में गैस बन रहा है ना। अभी कोई बड़का वाला नॉट मिला है भाई, ये तो बोर्ड से कनेक्टेड है। डिस्प्ले का तो ये है, फिर ये किस चीज़ का है भाई, मतलब समझ में नहीं आया। मतलब वायरलेस कार्ड, मतलब इसका पता है, इसका पूरा डिस्प्ले को का जो पीछे वाला अथी होगा ना, इसमें इसके अंदर में पूरा होगा, क्या बोलेंगे उसको, पूरा किसका लेयर, स्टील का लेयर समझा। तो वो बेसिकली साला इसका नेटवर्क इंटरफेस कार्ड का जो है सो एंटीना साला पूरा डिस्प्ले को बना दिए हुआ है। गजब लॉजिक, गजब का टेक्नोलॉजी है, लेकिन वे समझ रहा है बात। चलिए इसको उल्टा सुलटा करके देखा जाए, अब बेसिकली खोला जाए इसको, अब खुल जाएगा। This is the moment you have all been waiting for. चलो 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 एक बार खुल गया। अब तो हाथे से खुल रहा है साला, तभी से हमको परेशानी हो रहा था। अब इधर कथी फिर नॉट लगाऊंगा क्या जी, कोनो ये नॉट तो खोल दिए हैं, फिर कथी का मतलब इतना धमगज्जर किस चीज़ का है। इधर नट खुला हुआ है, एवरीथिंग इज ओपन, फिर वाई ये ओके, दिस नट और दिस नट, this both nut has to open. कितना स्क्रू छेरे, हम तो बर्बाद हो जाएंगे साला स्क्रू खोलते खोलते। साला सबसे मोटका नट लिए हैं, वो भी बाईपास हो रहा है, मतलब हद है। लेकिन चलो इससे खोल के देखते हैं, खुल गया। हम तुमको एक बात बताएं, कभी हम सिमड़ी में हर छठ में और दिवाली में, खासकर छठ में कहाँ जाते थे बताओ? वो जो नहीं है अपने, क्या बोलते हैं, वो पोखरी नहीं है सिमड़ी वाला, मंदिर वाला जहाँ पे छठ होता है पूरे गांव का, वहाँ हर छठ में जाते थे। सब जाता है, मतलब हम लोग का वहाँ होता नहीं है फिर भी जाते थे, बताओ रीजन, सोच के बताइएगा दिमाग पे जोर डाल के। हमको क्या होता, हम तो अपने ही जहाँ होता है नहीं जाता है। खुल गया रे, खुल गया रे, आउ आउच। दिस इज द मोमेंट यू हैव ऑल बीन वेटिंग फॉर। अब यहाँ पे का झमेला है, यहाँ पे कोई नट है क्या जी? इधर तो नहीं छे, then why is this not opening, is there not in here? Okay, वो तो ये है स्टिकर, मे बी हो सकता है इस स्टिकर के अंदर कोई नट होगा। अच्छा ना, कोई नट नहीं है।
यहाँ पे कोई नट है। ओके चलिए चारों तरफ से खुल चुका है, अब कंसंट्रेट ऑन द सेंटर। ओके ओके एक यहाँ नट है, ये बोर्ड का तो नट है, इसको तो नट नट का है बोल रहे हैं। ओके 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 इसमें और एक यहाँ रहा। दिस इज कॉल्ड गरीबी में आटा गीला। तो रोशन कहाँ है अभी, घर पे है? बात उतना ही कर रहा होगा तुम अभी उससे, ठीक है? मतलब तुम्हारा दोस्त है, करो करो खूब करो बात। तुम्हारा नहीं है, मेरा कब से दोस्त बन गया था? हमको काहे कोई दोस्त बनाएगा बे? हम कहीं का लाड साहब थोड़ी ना है जो हमसे कोई दोस्ती करने आएगा कि हाँ आ जाइए। तो तुम क्या हमसे, हम बहुत लोग का लाड साहब है, हम तो दोस्ती करेंगे, इसका मतलब ये सीधे सीधे बात है। तुम गाल दे रहा सलाम को, फूल कहीं का लाड साहब नहीं होता, तुम सारा फकचोदी करता है जानबूझ के। हम को देखा फकचोदी करेंगे, इतना फकचोदी करता है कि सारा सब सर नॉर्मल आदमी सर का दिमाग वह खराब हो जाता है, तो सनक जाता है आदमी का, अपना टेंपर खो देता है, तुमसे गलिया देता है तुमको। हमको कोई नहीं गलियाता, हमको आज तक कभी कोई गलिया है? नहीं गलिया है, मुंह पर तो बिल्कुल भी नहीं, और मन में भी रहता है तो नहीं गलियाता है। कहीं ना कहीं जाके गलियाता ही है ना। नहीं ना गलियाता है भाई मेरे, हमको आज तक कभी कोई नहीं गलिया है। बोल दिया करो पहले, देखो मेरा नेचर है ऐसा, हम पे ऐसा इसे इसे मेरे साथ रिएक्ट मत करना। क्या ओपन नहीं हो रहा है साला, गरीबी में आटा गीला, सब कुछ खोल चुके हैं, आप कभी फंसा हुआ है? ओके ये फंसा हुआ है क्या? अच्छा स्पीकर का तार फंसा हुआ है साला, दिख रहा है, स्पीकर खोलना भूल गए हम, मतलब खोलना भूल नहीं गए, मतलब खुल नहीं रहा। अब स्पीकर को कैसे खोले बे, ये वाला तो फिट होगा नहीं, चलो देखते हैं इसी को ज़बरदस्ती वाला बात करके। देखा इसको कहते हैं सैविज स्टाइल, खोल के दिए लेकिन खोल दे बेटा किए। इसको कहते हैं बदमाशी कर लेते हैं अच्छी खासी। ये लीजिए आपका लैपटॉप का हो गया टुकड़ा टुकड़ा, इसको उधर डालो, ये कहाँ से आवे इसको रखो, हमारा बेड का धजिया उड़ गया, झाड़ना पड़ेगा वे। अब ये है आपका टच पैड, देख रहे हैं ना अंकित जी, और ये बटन है, मतलब ये वाला बटन है। पुराना लैपटॉप, पुराना लैपटॉप, ये है आपका फैन और ये है हीट सिंक, इसके अंदर में हवा जाती है। और यहाँ पे आपका SSD और यहाँ पे आपका RAM होता है, और ये SD कार्ड, इसको SSD कार्ड निकालना है। कौन सा SSD कार्ड? तो डेल का, ये तो डमी है बे, वही ना डमी है, कहाँ से लाया है? दिलो दिलो मामा जी के साथ लैपटॉप का,
तुम डमी इसमें घुसा दिया ना, वैसे भी इसके लिए नहीं बना है भाई। पता है। चलो लो फेंको फेंको इसको फेंको। अरे यार ये किस चीज के लिए है? ये प्रोसेसर के लिए है ना, यहाँ पे प्रोसेसर होगा। रैम तो इधर छे खपड़िया में, खपड़िया में। अब एक खोलिए क्यों, वही पैर दुख गया अभी बैठे बैठे। देवे टाकर भाई नहीं यो। चलो इसको खोल तो दिए हैं अंकित आखिरकार, इससे ज़्यादा कुछ खोलने वाला नहीं है, मतलब सिंगल ठीक है, इससे ज़्यादा क्या करेंगे खोल के। देखो अपग्रेड होगा, कौथी अपग्रेड होगा भाई। SSD लगा लो, वो रैम लगा लो, हो गया। और कथी लगेगा? चार्जर, वो चार्जर हो गया सिंपल। मैं अपग्रेड करने की क्या बात है भाई। अच्छा लगा लैपटॉप डेड होगा तो तुम्हारा पैसा बुड़ जाएगा SSD वाला, रैम वाला। हाँ वो तो बढ़िया से बुड़ेगा। SSD तो तुम कहीं और भी यूज कर सकता है, रैम वाला तो गंदा तरीके से बुड़ेगा पैसा।